देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। विंटर और खांसी, ये तो बहुत पुराना रिश्ता है, लेकिन खांसी के लिए आयुर्वेद में एक बहुत ही अच्छी औषधि योग का वर्णन किया गया है। आयुर्वेद में खांसी को कास कहा जाता है और कास के लिए सीतोपलादि चूर्ण आयुर्वेद की एक ऐसी औषधि है जो कास को जड़ से मिटा देगा। तो अगर सीतोपलादि चूर्ण के बारे में जानना है कि उसे कैसे बनाना है और कैसे यूज़ करना है, तो अभी फॉलो करके अभी कमेंट करो चूर्ण, और मैं बताऊंगा इसके सारे डिटेल्स और बेनिफिट। तो इस विंटर नो ओनली आयुर्वेद।